जाती है ना कि उसका सीधा असर मेरे दिमाग पे पड़ता है। और आज मेरी सटक चुकी है क्योंकि गाइस आज हमारे पास एक वॉशिंग मशीन फुली वर्किंग कंडीशन के अंदर, यानी कि ये बिल्कुल सही सलामत है। बस इसमें हमने थोड़ा सा चेंज कर दिया है कि हमने इसके अंदर ये जो टाइमर होता है इसे हटा दिया है। और गाइस आगे यही है कि हम सिंपली इस वॉशिंग मशीन को फुल स्पीड पर चलाएंगे और फिर उस चलती हुई वॉशिंग मशीन के अंदर ये पत्थर डाल देंगे। जी हाँ, ये भारी भरकम पत्थर डाल देंगे और फिर देखते हैं कि क्या होता है। हमारे तो खून में ही टाइटेनियम है, आप ऐसा कुछ भी वैसे करने की कोशिश